तो भाइयों तो कैसे हो आप सब। तो स्वागत है एसके पावर टूल्स की एक और नई वीडियो में। तो गाइस ये 26 mm हैमर मशीन है मेरे पास। भाई ये मैंने खोल रखी है कि ये किस वजह से, क्योंकि इस मशीन की मैंने भाई प्रॉपर तरीके से सर्विसिंग करी है, क्योंकि ये प्रेशर नहीं बना रही। अब इसकी फाइनली टेस्टिंग करते हैं। तो अब इसकी जो प्रेशर की प्रॉब्लम थी बिल्कुल ठीक हो चुकी है, और जिसकी वजह से अब ओके हो चुकी है बिल्कुल। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।